ये भाई मेरा तीतर है फुल साइज का। ये देखो, फुल हड्डी, फुल नस्ल, कौम, जात कौम, सारी चीज़ एक नंबर। बसर के क्या है कि ये थोड़ा इतना पुराना भी नहीं है, लग तो पुराना ही रहा है, लेकिन ये इतना पुराना नहीं है। इसके पैर में थोड़ी चेचक सी निकली आई थी, तो पैर में थोड़ा, एक पैर में दिक्कत सी आ गई है, इसलिए इसको लड़ाना बंद कर दिया मैंने इसके लिए। और ये मादा है, यही अभी अंडे बच्चों के लिए छोड़ रखा है, लड़ाई इसकी बंद करा रखी है। कैसा लगा आप लोगों को? सही है ना भाई?